morning, students. How are you all of you? I hope you are fit and fine at home. Today we are going to read chapter first, our environment from geography portion. Okay. So in the first chapter, after first chapter, we will put some headings. Later divide the environment. This is first one, environment. Second one is types of environment. Third is major domains of earth. And the fourth is ecosystem. And fifth is man-made environment. Okay? अब environment में हम जानेंगे कि environment होता क्या है, कैसे क्या होता है, इसका concept जानेंगे. And second is types of environment. Environment के प्रकार कितने हैं? Major domains of earth. And ecosystem के बारे में जानेंगे. And man-made environment के बारे में. So firstly हम जानते हैं, so देखते हैं environment के बारे में, okay? So environment anything that surrounds us, ऐसा कुछ जो हमारे चारों तरफ रहता है, are simply our surrounding is known as environment. Means हमें हमारे चारों तरफ जो चीज हमें surround किया हुआ रहता है, उसे हम environment कहते हैं. And types of environment. There are two types of environment. Natural environment, natural, and second is man-made environment. Okay, and second is man-made environment. And the natural environment. Natural environment means all those things that are naturally existing around us together is known as natural environment. Okay? And natural environment two types ke hote hain. Natural environment two types ke hote hain. Biotic and abiotic. Abiotic means होता है living thing and abiotic means होता है non living thing. Okay? And in your book biotic में living thing means जैसे living thing में human beings हुए and जो जिन में life होती है वे जो है हमारा होगा living thing means biotic and non living things जैसे table, chair, air, water ये सब का आपका abiotic means non living things. Okay? And third is major domains of earth. There are four major domains of earth. And what is the major there are four major domains of earth. Major domains earth के major domains क्या है? Four हैं. Land, water, air and biosphere. And in your book, lithosphere, hydrosphere, atmosphere and biosphere. Lithosphere is called land and hydrosphere is called water and atmosphere is called air. Okay? ये आपका लैंड है, ये एयर है, ये वाटर है और इन सब के थ्रू जो वो बनता है उसमें इसे हम इकोसिस्टम बोलेंगे. ठीक है? इकोसिस्टम. Whether belonging to
complex system of interaction between the organisms and their physical environment is the environment in a particular area is referred to as the ecosystem. Means जहाँ पर सभी organism को जैसे जिनमें life होती है, वे जो means animal भी हुए, human beings हुए, plant हुए, वो लोग इस land Thank you.
जाता था हमको, बट क्या हुआ कुछ दिन बाद उसकी जो एक्टिविटी है वो चेंज हुई। जैसे जैसे कोई आगे बढ़े उनकी जरूरतें बढ़ी, जरूरतें बढ़ी तो वे अलग अलग चीजों का आविष्कार करने लगे, अलग अलग चीजों का इन्वेंशन करने लगे। और फिर क्या होता है कि दे हैव डिस्टर्ब द नेचुरल बैलेंस ऑफ द प्लैनेट, और उनके इसी वजह से जो नेचुरल एनवायरनमेंट है वो काफी डिसबैलेंस हो गया, काफी डिस्टर्बेंस हो गया। ओके, एंड नेक्स्ट हेडिंग इज एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। व्हेन द डिस्टर्बेंस मेड बाय ह्यूमन बीइंग इन द एनवायरमेंट आर लेस, नेचर कैन इजीली बी क्लियर एंड मेंटेन इट, बट व्हेन एक्सपोलेशन is on a large scale, nature fails to repair. जब human beings का इस तरीके से nature के प्रति जो है ऐसे खिलवाड़ करते रहेंगे और वो काफी ज्यादा बढ़ गया होगा कि means क्या बोलते हैं उसे, means वे environment को कुछ ज्यादा ही दूषित कर दिए, तो क्या हो जो natural तरीके से जो नेचुरल तरीके से वे मींस जो नेचुरल तरीके से मींस क्या कहते हैं इसको पॉल्यूशन को ठीक ठाक कर लेता था नेचुरल, वो उस तरीके से नहीं नेचर नहीं कर पाया। मींस प्रकृति जो है अपने तरीके से पॉल्यूशन को कम कर लेती थी पहले, बट अभी क्या हुआ वो जब मानव ह्यूमन बीइंग्स जो थे जब ओवर डिस्टर्बेंस हो गया तो प्रकृति जो है वो नेचुरल तरीके से उनका बैलेंस नहीं कर पाती है। इट इज इंपॉर्टेंट दैट ऑल ऑफ अस अंडरस्टैंड एंड लर्न टू लिव एंड यूज द एनवायरनमेंट इन अ हार्मोनियस वे, ओनली देन विल द बैलेंस इन नेचर बी मेंटेन। हम लोगों के लिए एक क्या जरूरी है कि हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या यूज कर रहे हैं, किसके थ्रू हमारे एनवायरनमेंट को हार्म पहुंच रहा है। इस तरीके से हमें ध्यान देना चाहिए कि हमें वही चीजें यूज करना चाहिए जिससे कि पॉल्यूशन ज्यादा ना हो पाए, हमारा एनवायरनमेंट ज्यादा एनवायरनमेंट में ज्यादा पॉल्यूशन ना हो। ओके, तो ये आपके उनका फर्स्ट चैप्टर था जिसमें कि आवर एनवायरनमेंट था और अर्थ डे सेलिब्रेटेड वर्ल्ड बाय आर 22 अप्रैल एवरी ईयर टू स्प्रेड अवेयरनेस अबाउट द एनवायरनमेंट। अर्थ डे सेलिब्रेट कब किया जाता है, 22 अप्रैल को एवरी ईयर किया जाता है, क्यों, अवेयरनेस बढ़ाने के लिए एनवायरनमेंट के प्रति। ओके, आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हुआ। इस तरीके से आपको